कब से आ रही है हिचकी? आधे घंटे से तो ज़्यादा ही हो गया। आधे घंटे से ज़्यादा हो गया, रुक नहीं रही। चलो इंतज़ार करते हैं तुम्हारी हिचकी की। कई बार रुक जाती है ऐसे। आएगी नहीं, नहीं आएगी? आएगी। देखते हैं। पकड़िए। सीधा बैठो, सीधा ऐसे नहीं करना। घबराओ नहीं। ये आप मत कुछ करो, ऐसे नहीं आई होगा। नहीं रही, आई अब नहीं आ कुछ रही। नहीं, कुछ नहीं, सीधा बैठना। कुछ नहीं, ऐसे आराम से झटका मत दियो किसी चीज़ को, आराम से। नमस्कार नमस्कार। पेन हो रहा है कमर में। आया आया। छोड़ो बेटा, गर्दन घुमाओ आराम से इधर। अभी टाइम लगेगा। आ रहा हूँ आ रहा हूँ। घबराओ नहीं। भाई जरा मेरा बीपी चेक कर दोगे? क्या हो रहा है ये? हाँ? देखो अब नहीं, हिचकी। मुझे मेरा बीपी हाई अब तो है। काफ़ी देर हो गया। एक बार मेरा चेक करो। फिर नहीं, बड़े बीपी चेक करो। अब तो नहीं आ रही? आया तो फिर से दिखाऊंगा।